बगीचे में बिल्ली मिन्नी धीरे धीरे दबे पांव चल रही थी। सामने मुर्गी गुड़िया दाने चुग रही थी। मिन्नी ने शरारत में छलांग लगाई और गुड़िया को हल्के से पकड़ लिया। गुड़िया घबरा गई, लेकिन अगले ही पल समझ गई कि मिन्नी तो बस खेलना चाहती है। अरे, पहले बताकर पकड़ा करो, गुड़िया बोली। मिन्नी हंसते हुए बोली, मज़ा तभी आता है जब सरप्राइज हो। दोनों फिर दौड़ भाग का खेल खेलने लगीं और बगीचे में धमाल मचा दिया।